अच्छा राजेश भैया, ये पूरा मुर्गा कितने का खिला रहे हैं? 150। 150? ये पूरा मुर्गा लोग खा लेते हैं यहाँ पे? खाता है, इससे बड़ा भी खाता है। इससे बड़ा खाता है? हाँ। तो भैया इसको लगा दीजिएगा, कैसे लगाते हैं? फ्राई करना पड़ेगा इसको। अच्छा फ्राई करना पड़ता है, तो कर दीजिए भैया। चलिए कटिंग करके ये तेल में डाल दिया गया है। तो भैया ये फ्राई हो गया क्या? हाँ सर, फ्राई हो गया। प्लेट में लगाएंगे आप आराम से। लगा दीजिए भैया। ये आ गया पूरा चूजा फ्राई होके। अच्छा इसके ऊपर नमक भी जाएगा भैया? सब नमक मसाला प्याज नींबू चटनी सब जाएगा। अच्छा चटनी किस चीज़ का होता है भैया? धनिया पत्ता का सर। तो फाइनली ये रेडी हो गया पूरा चूजा क्या? हाँ पूरा एकदम रेडी हो